बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज की मेरी रेसिपी है चिकन बिरयानी और यह है जो इसके फ़ाइनल लुक। अगर तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले मैंने क्या किया, 1.5 किलो के बराबर मैंने चिकन लिया है और 3 चम्मच मैंने इसमें बिरयानी मसाले के ऐड कर दिए हैं। 1.5 चम्मच मैंने इसमें सुर्ख मिर्च ऐड की है, पीसी हुई सुर्ख मिर्च मैंने इसमें ऐड किया है और 1 चम्मच मैंने इसमें हल्दी का ऐड किया है, ये छोटे टीस्पून है। और आधा चम्मच मैंने इसमें काली मिर्च पिसी हुई ऐड किया है। आधा चम्मच मैंने इसमें पिसा हुआ गरम मसाला ऐड किया। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड किए। करी मैंने 1 टीस्पून ऐड किया है क्योंकि बिरयानी मसाले में भी नमक ऑलरेडी मौजूद होता है। 8 से 10 मैंने साबुत हरी मिर्ची ऐड कर ली और आधा किलो मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिए। अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट भी मैंने 1 टीस्पून के बराबर इसमें ऐड किया और 5 मैंने मीडियम साइज़ के प्याज थे उनको फ्राई करके इसमें ऐड किया और 400 ग्राम 1.5 पाव के करीब मैंने इसमें दही ऐड किया है। 1 चम्मच मैंने इसमें कुटी हुई मिर्च का ऐड किया, 1 चम्मच मैंने इसमें खुश्क धनिया का ऐड किया और गार्लिक पाउडर मैंने इसमें ऐड किया 3/4 टीस्पून के बराबर। इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लेना है और मैंने मिक्स करके इसको आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके छोड़ा भी था। आधे घंटे बाद मैंने इसको कुक करना है। अच्छा जी, मेरे चैनल पर एक बिरयानी की और रेसिपी हमने वो भी ज़रूर वॉच करनी है। वो जैसे मसाला बनाकर हम बिरयानी बनाते हैं वो सेम वो प्रोसेस है। अच्छा जी, जिसमें मैंने प्याज को फ्राई किया था उसी कढ़ाई में मैंने चिकन जो मैरिनेट किया वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इसमें मैंने एक्स्ट्रा पानी नहीं ऐड करना क्योंकि चिकन ने पानी छोड़ना है, टमाटर और दही इसी पानी में चिकन ने कुक हो जाना है और मैंने मीडियम आंच पर इसको कुक करना है। जैसे ही टमाटर सॉफ्ट होंगे मैं इसके छिलके भी रिमूव कर लूँगी। ओके जी, मैं इसको मीडियम आंच पर पका रही हूँ, चिकन भी अच्छे से गल जाएगा। ओके जी, ये तय वाली बिरयानी बनाने की बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत जल्दी और बहुत ही मज़ेदार ये बनती है। और इसको देखिए कुक होते हुए आधे से पौना घंटा हो गया क्योंकि मैं मीडियम आंच पर इसको कुक कर रही हूँ और अभी थोड़ा सा इसमें पानी है, दही वगैरह का पानी अभी है। जैसे ये ड्राई हो जाएगा फिर मैं इसका फ्लेम ऑफ कर दूँगी। दूसरी साइड पर मैंने चावल को बॉईल करना है तो मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया है। मैंने तेज़ पत्ता लिया, दालचीनी, मोटी इलायची, ज़ीरा, नमक, जायफल और जवित्री, ये मैंने मसाले लिए हैं और जो मैंने पानी बॉईल होने के लिए रखा है ये सारे मसाले मैंने उसमें ऐड कर देने हैं। और जैसे ही बॉयल आया तो मैंने इसमें चावल डालने स्टार्ट कर दिया जो कि मैंने तकरीबन 25 मिनट भिगो कर रखे थे। मैंने कायनात लिया है, स्टीम कायनात लिया है, ये बहुत अच्छे राइस बनते हैं। और जैसे ही ये कुक हो गया है मैंने एक कनी मतलब छोड़ी है क्योंकि वो मसाले में बिल्कुल डन हो जाती है। तो फिर मैंने इसको छान लिया चावलों को और एक साइड पर रख दिया। अब मैंने जो बिरयानी है उसकी तह लगानी है। मैं सबसे पहले जो ग्रेवी होती है चिकन की मैं पतीले में उसकी तह लगाती हूँ क्योंकि इस तरह मुझे आसानी ऐसे होती है। सबसे पहले मैंने ग्रेवी एक पतीले में लिया। अच्छा, मैं हमेशा बिरयानी और पुलाव के लिए बड़ा पतीला ही मैं यूज़ करती हूँ। ऐसे मैंने उसके ऊपर चावल की तह लगाई है। बड़े पतीले में ऐसे के चावल जुड़ते नहीं हैं। आप जब भी आप 2 किलो भी चावल बनाएं तो आप 4-5 किलो वाले पतीले में बनाएं। उसके ऊपर मैंने चावलों के ऊपर बिरयानी मसाला डाला है। अच्छा जी, आप ये भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा जब भी आपने बिरयानी मसाला यूज़ करना है आपने आधा बिरयानी मसाला बिरयानी बनाते हुए यूज़ करना है और आधा थोड़ा सा 2 चम्मच आप बेशक छोड़ दें। आपने वो जब तह लगानी है तब आपने उसको ऐड करना है दम के टाइम पर। और जी उसके ऊपर मैंने देखिए फिर चिकन की ग्रेवी ऐड कर दी है और इसके ऊपर मैंने टमाटर, हरी मिर्चें और लेमन को मैंने ये 2 लेमन है और आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करना चाहिए, स्किप करना चाहिए, वो आपकी मर्ज़ी है। मिंट लीव्स मैंने इसमें मतलब पुदीने के पत्ते मैंने ऐड किया। उसके ऊपर मैंने दोबारा फिर अगेन चावल ऐड कर दिया, मतलब उसकी तह लगा दिया। उसके ऊपर मैंने थोड़े से पानी में फूड कलर डालकर मैंने चावलों के ऊपर उसको डाल दिया है फूड कलर को। ओके जी, अब मैंने 30 मिनट के लिए लो आंच पर दम पे रखा है और 30 मिनट बाद आप ये देखिए
कि कितना अच्छे से दम लगे। अब मैं इसको आहिस्ता से इसको मिक्स करूँगी, ज़्यादा तेज़ी से मैं मिक्स नहीं करूँगी, चावल टूट जाएंगे। आहिस्ता से मैंने इसको मिक्स करना है। आप इसकी लुक देखें और बिलीव मी ये वैसे भी बहुत यम्मी बनती है। और जी अब मैं इसको एक सर्विंग ट्रे में या एक प्लेट में मैं इसको सर्व करूँगी और साथ में मैं वीडियो शूट करूँगी और आप ये देखिएगा। ओके जी, इसी के साथ मुझे इजाज़त दें। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।